सो आज मैंने मंगाया है वायरलेस माइक, ग्रेनारो की तरफ से आता है। तो लेट्स अनबॉक्स करके देखते हैं मेरे भाई कैसा दिखता है। ठीक है, तो ये है हमारा माइक, ऐसा दिखता है भाई। कोई स्पेसिफिकेशन वगैरह फाड़ यार इसे सीधा, फट जा, ब्लेड से काम करेंगे या ब्लेड बाज था मैं। ये रहा माइक भाई, ऐसा कुछ दिखता है। सो भाई हमारा माइक हो चुका है कनेक्ट। ये जो आवाज सुन रहे हो वो इसी माइक से आ रही है और इसके अंदर नॉइस कैंसलेशन के 3 मोड दिए, वो भी से चेक कर लेते हैं। तो अभी आपको बैकग्राउंड में बहुत सारी नॉइज आ रही होगी, चलो इसकी नॉइस कैंसलेशन टेस्ट करते हैं। फर्स्ट मोड लगाते हैं अपना। सो ये पहला मोड चालू हो चुका है, देख सकते हो आप कितनी नॉइस रेड्यूस कर रहा है। सेकंड मोड देखते हैं, ये दूसरा मोड देख सकते हो आप, अंदाजा आप यहां से लगा सकते हो कि कितनी नॉइस कैंसलेशन है इसके अंदर। ठीक है, और थर्ड मोड देखते हैं, ये थर्ड मोड भी ऑन हो चुका है। सो हाँ, आप देख सकते हो कितनी ज्यादा, काफी हद तक नॉइज रेड्यूस हो चुकी है। तो मेरे भाई ये माइक है, 1000 रुपए के अंडर आता है। अगर आप भी लेना चाहो तो ले सकते हो।